mubarrah की लाइफ एज आई एम mubarrah यू कैन सी। तो आज मेरा स्कूल था और आज था बारिश का मौसम। सो आज स्कूल में बहुत ज़्यादा ठंड थी। वैसे ही सर्दियाँ चल रही हैं और सर्दियों में अगर बारिश है तो इंसान बर्फ़ बन जाता है और हस्कीज़ जो हैं उनको तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो इसलिए तो आज बारिश का मौसम था। तो मैं जब घर आई तो शाम हो गई। सो के उठी तब शाम हुई। तो मम्मा ने बोला कि चाय बनाते हैं, पकौड़े बनाते हैं और चटनी वाले चिप्स बनाते हैं। तो मम्मी अभी बना रही हैं और मैं बुलेट के साथ टीवी देख रही थी। ये तो सो रहा था लेकिन मैं टीवी देख रही थी। तो अभी ये मेरे साथ बीबी लेटा हुआ मैंने चाय लेता हुआ मैंने कहा पटाखे निकल स्ट्रेचिंग करता है ये। तो अभी जब पकौड़े चीज़ें बन जाएंगे फिर आपसे मिलते हैं। आज मैंने खा लिया है, जैसे कि मैंने आपको पिक्चर्स दिखाई थी। पिक्चर्स मैंने आपको दिखाई है कि मम्मा ने कैसा बनाया और ये मम्मा की स्पेशल रेसिपी है जो आज मम्मा ने पहली दफ़ा बनाई है और मुझे बहुत पसंद आई है। आई थिंक से इस दुनिया में कोई ऐसा माँ का हाथ का खाना तो इतना लजीज होता है। हर मम्मा के हाथों में अपना टेस्ट होता है। जैसे मेरी मम्मा के हाथों में अपना टेस्ट है तो हर बच्चे को अपनी मम्मा के हाथ का अलग टेस्ट ही लगता है, लेकिन कुछ लोगों का सेम भी होता है। सो आई हाईली रिकमेंडेड दीज यू कैन गो एंड चेक माई मदर्स चैनल। शी विल अपलोड द रेसिपी so you can see and you can also make it. So I highly recommended these fries and I love the weather. I love the things to enjoy in this weather, and I also play with my bullet and I have enjoyed too much in this weather today. Especially it was my so good day today. So I will catch you in the next vlog. Bye bye. Like, share and subscribe.